लो दोस्तों, प्ले स्टोर के एक अमेजिंग ऐप का और बताऊंगा जिसे देखा आप भी यही बोलोगे। इस ऐप को दोस्तों प्ले स्टोर से इजीली डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों। अगर आप लोग वहां से डाउनलोड नहीं कर पा रहे तो मैं इस ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा दोस्तों, आप वहां से भी डाउनलोड कर लीजिएगा दोस्तों। इसमें आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट दिख जाएंगे दोस्तों। यहाँ पर आपको साउंड भी सुनाई देगा दोस्तों, और यहाँ पर साउंड इफेक्ट भी होता है दोस्तों। यहाँ पर एनिमल का साउंड, किड्स का साउंड, म्यूजिक, इंटरटेनमेंट और वेपन का साउंड, यहाँ पर आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट दिख जाएंगे। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके जाइएगा दोस्तों, ताकि आप टेक्नोलॉजी इंसान का टेक्नो मेंबर बन सके। कुछ तरीका है भीख मांगने का। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।